आई रिसीव्ड माई फर्स्ट PR फ्रॉम L'Oreal और मैं काफ़ी देर से इसका इंतज़ार कर रही थी कि ये कब आएगा और फाइनली मुझे मेरा फर्स्ट PR रिसीव हो गया। चलो देखते हैं इसमें क्या है। लेट्स ओपन इट। ये खुल क्यों नहीं रहा? खुल जा। फाइनली खुल गया और इसके अंदर मुझे सबसे पहले तो एक प्यारा सा कार्ड रिसीव हुआ। इसके साथ ये है शैम्पू और साथ है कंडीशनर जो कि उनका न्यूली लॉन्च हुआ है और माइसिलर क्लीनिंग वाटर और साथ फिटमी की बेस। इतने कम फॉलोअर्स के साथ मुझे मेरा फर्स्ट PR रिसीव हो गया। देख लो, अगर किसी को इसके बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मुझे DM करो और फॉलो कर लो।